हेलो दोस्तों, अभी हम लोग पाकिस्तानी वर्सेस इंडियन सुपर बाइक रिएक्शन देखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तितलियां आवाज नहीं आ रही। आ गई आवाज। पाकिस्तान की रैली हम देखेंगे। वो देखो। पाकिस्तानी है ना, पर बेइज्जती ना के अपनी। मुझे लगा ठीक नहीं वाला है। क्या करें, इमेज ऐसा बन चुका है हमारे दिमाग में। नहीं, इमेज बना रही हम ये ऊपर रखते हैं। ये मेरे साथ वो दूसरी बाइक से है। हम कंपेयर करें 70 से और वो मेरे लोकल बाइक है। मेरे को सिंपल बाइक है बट ये तो गलत करता है कि ये बंद नहीं है तो हम मर जाते हैं। हम कुछ करते हैं। ये अच्छी है रेड वाली। समझ नहीं आ रही कभी हो क्या है। ये रैली निकाल रहे हैं, जो होता है ना रैली निकालना। रेस नहीं है ये ऐसे ही ग्रुप बना हुआ है। हाँ, बट इस रैली मीन्स आप ग्रुप इकट्ठा होते हैं, इसको रैली कहते हैं। नहीं कर सकते बस बहुत ये भी अच्छी है वैसे। बगीचा है इंडियन का नाम सुनने क्या था लग रहा है, तो उसको करना होगा। Indian bikes. Safety first. इनकी स्पीड ज़्यादा लग रही है। मैं तो वीडियो की स्पीड बढ़ाई हुई है। यार हमको पागल लग रहा है बाइक से आ रहे हैं कवर कर रहा है। मैंने वीडियो की स्पीड तेज कर दी बाइक वाली बाइक से। इनमें कैटेगरी ज़्यादा देखने को मिल रही है बाइक्स की, और काफ़ी ज़्यादा लोग हैं दिल्ली में। तो पूरा रशिया आ गया बाहर। काफी से खुद को हाँ चोट वगैरह भी लग सकती है। हैदराबाद की वो पकड़ गया। ये BMW देखो ये ज़्यादा है, हमारे वाली उसमें लुक के दिए कनेला तो कर लगे थे हमेशा इसका नाम खराब कर देते। हो गया
किसी ने बोला मेरा बाइक से तो अच्छी वाली बाइक पब्लिक समझ आ रहा है पता तेरी बाइक से होगी बहुत कार भी आई है और स्पोर्ट्स का बहुत तो ये थी हमारे वीडियो की एंडिंग। लास्ट में मैं ये कहना चाहूँगा, कृपया इस वीडियो को लाइक शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक